मुंबई का कमाठीपुरा भारत का सबसे पुराना और चर्चित रेड लाइट एरिया माना जाता है। आज यह जगह शहर की तेज रफ्तार जिंदगी के बीच धीरे धीरे बदल रही है, लेकिन इसके पीछे की कहानी 100 साल से भी पुरानी है। ब्रिटिश शासन के समय जब मुंबई को औद्योगिक बंदरगाह के रूप में विकसित किया जा रहा था, तब यहाँ अलग अलग प्रांतों से मजदूरों की भारी भीड़ आने लगी। इन्हीं मजदूरों के साथ आकर बसने वाले कुछ समुदायों में वे महिलाएं भी थीं, जिन्हें काम की तलाश में मजबूरीवश शहर की गलियों में जीना पड़ा। कहा जाता है कि कमाठीपुरा नाम कमाठी शब्द से पड़ा, जो आंध्र प्रदेश के एक मजदूर समुदाय को कहा जाता था। ये लोग यहाँ घर बनाने, सड़कें बनाने और गोदामों में मजदूरी करने आए थे। धीरे धीरे जब ब्रिटिश सैनिक और व्यापारी इस इलाके में आने लगे, तो यहाँ वेश्यावृत्ति का कारोबार फैल गया। शुरुआती दौर में यहाँ जापानी, चीनी और यूरोपीय महिलाएं भी लाई जाती थीं। उस समय इसे मुंबई का व्हाइट टाउन कहा जाता था, क्योंकि विदेशी ग्राहकों की भरमार रहती थी। लेकिन जैसे जैसे समय बदला, ब्रिटिश शासन समाप्त हुआ और भारत स्वतंत्र हुआ, वैसे वैसे यहाँ की आबादी भी बदली। विदेशी महिलाएं वापस चली गईं और उनकी जगह भारत के अलग अलग हिस्सों से आई गरीब महिलाएं आ गईं। कोई बेची गई थी, कोई धोखे से लाई गई और कोई परिवार की भूख मिटाने के लिए खुद यहाँ आ गई। कमाठीपुरा की गलियां तंग हैं। पुराने मकानों में दर्जनों छोटे छोटे कमरे हैं, जहां सालों तक महिलाएं रहती रही हैं। कई महिलाओं ने अपने बच्चों को इन्हीं गलियों में बड़ा किया। कुछ ने उन्हें स्कूल भेजा, कुछ को मजबूरी में वही रास्ता अपनाना पड़ा जो उनकी माँओं ने अपनाया था। इन गलियों में दर्द और संघर्ष की कहानियां भरी पड़ी हैं। किसी को गांव से शादी के झांसे में यहां लाया गया, किसी को नौकरी दिलाने के बहाने बेच दिया गया, तो कोई अपने बच्चों को पालने के लिए इस जीवन को स्वीकार कर बैठी। कमाठीपुरा का जीवन बाहर से देखने वालों के लिए हमेशा रहस्य और अंधेरे का प्रतीक रहा है, लेकिन अंदर से यह एक समाज की तरह है, जहां महिलाएं एक दूसरे का सहारा बनती हैं, बीमारी या मुसीबत में साथ देती हैं। यहाँ के बच्चे भी सपने देखते हैं। कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई डांसर, कोई पुलिस वाली। पिछले कुछ दशकों में कई एनजीओ और समाजसेवी संस्थाएं यहाँ काम कर रही हैं, जो इन महिलाओं और बच्चों को नई जिंदगी देने की कोशिश कर रही हैं। शिक्षा, स्वास्थ्य और वैकल्पिक रोजगार के कार्यक्रम चलाए जाते हैं। सरकार की राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन NACO और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की पहल से यहाँ स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार आया है। पहले एड्स और यौन रोगों का डर लोगों को सताता था, लेकिन अब जागरूकता और दवा की पहुंच से स्थिति बेहतर हुई है। फिर भी सामाजिक भेदभाव और डर अब भी बाकी है। कई महिलाएं चाहकर भी इस पेशे से बाहर नहीं निकल पाती, क्योंकि समाज उन्हें स्वीकार नहीं करता। जब वे अपने गांव या परिवार के पास लौटने की कोशिश करती हैं, तो अक्सर उन्हें अपमान या अस्वीकार का सामना करना पड़ता है। इसीलिए बहुत सी महिलाएं कमाठीपुरा में ही अपना जीवन बिता देती हैं। कमाठीपुरा की कहानी केवल वेश्यावृत्ति की नहीं है, बल्कि यह समाज की असमानता और मजबूरी की कहानी भी है। यह उन गरीब महिलाओं की कहानी है जिन्हें शिक्षा नहीं मिली, जिनके पास नौकरी या सहारा नहीं था और जिन्हें समाज ने किनारे कर दिया। यहाँ आने वाली ज्यादातर महिलाएं किसी चॉइस से नहीं, बल्कि मजबूरी से आई थीं। फिर भी उन्होंने इस अंधेरी दुनिया में भी अपने बच्चों के लिए रोशनी पैदा करने की कोशिश की। समय के साथ कमाठीपुरा बदलने लगी है। अब यहाँ पुराने कोठों की जगह नई इमारतें बन रही हैं। रियल एस्टेट कंपनियां और सरकार इस इलाके को रीडेवलप करना चाहती हैं। बहुत सी महिलाएं अब यहाँ से हटाई जा रही हैं और उन्हें पुनर्वास केंद्रों में भेजा जा रहा है। लेकिन इन महिलाओं के लिए नया जीवन शुरू करना आसान नहीं होता। जो औरतें बचपन से इसी माहौल में पली बढ़ी हैं, उन्हें बाहरी दुनिया में अपनी जगह बनाना मुश्किल लगता है। कुछ को सिलाई, कुकिंग या ब्यूटी पार्लर का प्रशिक्षण दिया जाता है, ताकि वे खुद का गुजारा कर सकें। आज कमाठीपुरा धीरे धीरे अपनी पुरानी पहचान खो रहा है। नई पीढ़ी की लड़कियां अब वहां रहना नहीं चाहती। बहुत सी महिलाएं अपने बच्चों को शहर के बाहर हॉस्टल या स्कूल में भेजती हैं, ताकि वे मां की दुनिया से दूर रह सकें। सरकार और NGO की कोशिशें हैं कि यह इलाका पूरी तरह से बदला जाए, ताकि भविष्य में कोई भी महिला मजबूरी में इस रास्ते पर न आए। कमाठीपुरा की गलियां आज भी कई कहानियां अपने अंदर समेटे हुए हैं। यहाँ हंसी भी है, दर्द भी है, उम्मीद भी है। यह इलाका
भारत के समाज की एक कड़वी सच्चाई को दिखाता है कि गरीबी, लिंग असमानता और सामाजिक भेदभाव किस तरह इंसान को सीमाओं में बांध देते हैं। लेकिन साथ ही यह भी सिखाता है कि इंसान चाहे कितनी भी अंधेरी जगह में क्यों ना हो, उसमें जीने की इच्छा और अपने बच्चों के लिए बेहतर भविष्य की उम्मीद कभी खत्म नहीं होती। कमाठीपुरा अब सिर्फ एक रेड लाइट एरिया नहीं रहा, बल्कि यह एक प्रतीक बन चुका है उस संघर्ष का जो हर उस महिला के दिल में है जिसने अपनी परिस्थितियों से लड़ते हुए भी हार नहीं मानी। यहाँ की कई महिलाएं अब समाज सेवी बन चुकी हैं, कुछ अपने बच्चों को डॉक्टर या इंजीनियर बना चुकी हैं। धीरे धीरे यह इलाका अंधेरे से निकलकर एक नई पहचान की ओर बढ़ रहा है, जहां इंसानियत और सम्मान की रोशनी जगमगा रही है।